Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज प्रबल बर्षिब तातुरु मिलिबो आश्वस्ति आज यही सब जिले में प्रबल वर्षा नहीं संभावना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व कभी सब्सक्राइब करनाती तेने हाथी चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथांतु तेबे राज्य में एवं प्रबल ग्रीष्म प्रभाव जारी रही प्रबल गरम रक्षा पाइबा नाना उपाय आपणाउछन्ति लोके दिन 10टा पर राजरास्ता एक प्रकार खाँ खाँ हो पड़ुछे कारण प्रबल खरा जो घर बाहर भी मुस्किल होछे एहाकु नै पाणीपाग विभाग केतेक जिले में रेड अलर्ट जारी करने सहित लोकों सतर्क कराउछे तेबे प्रबल गरम भितर भी राज्य में केतेक स्थान में हल्का वर्षा रेकर्ड कर सर्वाधिक वर्षा गंजाम जिला सान खेमुंडी में रेकर्ड कर 48 मिलीमीटर वर्षा होता बेले दिगपहंडे 30.5 मिलीमीटर और कोरापुटर पटांगे 24 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर सत्वे जाजपुर और ढेंकानाल आदि जिले में सिवियर हिट वेव स्थिति रेकर्ड कर तेबे से अनुगुल बालेश्वर कटक केन्दुझर केन्द्रापड़ा भद्रक जाजपुर गंजाम और खोर्धा जिला को हिट वेव स्थिति रेकर्ड कर सर्वाधिक तापमात्रा मयूरभंजर बालेश्वर रेकर्ड कर दिन तापमात्रा 46 डिग्री पार करथिला तेज अनुगुल में सर्वनिम्न तापमात्रा 23 डिग्री रेकर्ड कर ट्विन सिटी भुवनेश्वर और कटक में यथाक्रमे 41.6 डिग्री सेल्सियस और 42.3 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर राज्य उपर कौन निर्दिष्ट पाणीपाग नियामक ना तेज उत्तर पश्चिम समुद्र मध्य आसुवा शुष्क वायु और सूर्यताप प्रभाव में दिन तापमात्रा केतक स्थान में वृद्धि पाइपे तेज पड़ोशी राज्य में किसी पाणीपाग नियामक प्रभाव में ओडिशार किछिटा स्थान में वर्षा पूर्वानुमान कर विशेषकर दक्षिण और पूर्व ओडिशार अधिकांश जिले में वर्षा संभावना रही से अभ्यंतरण जिलागुड़िक वर्षा पूर्वानुमान कर पुरी खोर्धा गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर कलाहांडी नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी कंधमाल नयगढ़ आदि जिले में आज वर्षा संभावना रही तेज आसंता काली भी पूर्व उत्तर ओडिशा रे बालेश्वर भद्रक जाजपुर कटक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर खोर्धा नयगढ़ आदि जिले में केतेक स्थान में वर्षा संभावना रही अनुरूप भाव में दक्षिण नवरंगपुर कोरापुट कलाहांडी कंधमाल रायगड़ा गजपति गंजाम जिलार केतेक स्थान में हल्का मध्यम धरणर वर्षा संभावना रही यापर मे 3 तारिख भी पूर्व दक्षिण ओडिशा रे केतेक जिले में वर्षा संभावना रही यही सब जिला गुड़िकर हेउछि खोर्धा पुरी नयगढ़ कंधमाल कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम और कंधमाल जिला तेज उपरोक्त जिले में वर्षा सहित 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही गत किछि दिन है राज्य में ग्रीष्म प्रभाव स्थिति चरम सीमार पहुंची आहरी किछि दिन एभली स्थिति लगी रहा पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग।